फ्रेंड ये आप देख सकते हैं हमने CBR 150 सीसी का फुल इंजन ओपन किया है। ये आप देख सकते हैं इसमें ये आवाज़ आ रही थी। एक तो इसकी आपकी क्रैंक की आवाज़ है कि कनेक्टिंग राड में प्ले है ऊपर नीचे की प्ले है, और इसका पिस्टन भी लूज है। पिस्टन की नोकिंग बहुत कम है, लेकिन इसकी केम सापटे के होल्डर कट गए हैं। मैं आपको चेक कराता हूँ किस प्रकार कटे। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये CBR 150 का हेड है। ये आप देख सकते हैं, इसकी प्ले चेक कर सकते हैं, जिसमें नॉइस जनरेटर स्टार्ट होता है इस प्रकार आवाज़ थी। ये आप देख सकते हैं किस प्रकार ये बुश कटा है, लेकिन इसका ये ओनली होल्डर अलग से नहीं आते हैं, ये पूरी केम साबिट आती हैं। 7,500 के तकरीबन दोनों केम साबिट हैं। लेकिन इसमें उम्मीद करेंगे, जैसे हम कोशिश करेंगे इसमें बुश लगवा के काम चल जाए। ये आप देख सकते हैं ये आवाज़ जनरेटर की तरह कर रही है। चलिए फ्रेंड, इसको खरादिए से करा के लेके आते हैं, फिर आपको इंजन की साउंड सुना के चेक कराएंगे। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये CBR कंप्लीट हो गई है। इसके इंजन की साउंड सुन सकते हैं, बिल्कुल स्मूथ आवाज़ है ये। इसका पूरा इंजन का काम किया है अपना ने। केम साबिटें अगर पुरानी डाली है, उसमें होल्डर में बुश लगवाया है। अगर केम साबिटें बिल्कुल नहीं डाल देते तो और प्यारा साउंड निकालता। वैसे साउंड तो ठीक है,